हेलो बच्चों, ये देखो बच्चों, ये क्या हो रहा है। लगता है ये जेसीबी तो इधर इस रेत को इस ट्रैक्टर में भर रही है। गुड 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 बच्चों। ओ हेल्प हेल्प प्लीज हेल्प। ओ ये तो बेबी की मम्मी है, इन्हें क्या हुआ। ओ लगता है इनका बेबी कहीं खो गया है। देखते हैं बच्चों का। ये देखो बच्चों, ये बेबी तो इधर रेत के गड्ढे में गिर गया है। इसे हमें बचाना होगा बच्चों, इसे इधर से निकालना होगा बच्चों। ओ निकल जाओ बेबी, तुम अब ठीक हो। ये लो आपका बेबी। थैंक यू थैंक यू। ओ नो नो नो। ओ बच्चों, ये क्या हो रहा है। ये गंदा डायनासोर तो इस बेबी रैबिट को परेशान कर रहा है। हमें इसकी भी मदद करनी होगी बच्चों। ओ इसे कहीं दूर भगाना होगा बच्चों। ये देखो बच्चों, इधर गन है। हम इस गन से इस गंदे डायनासोर को मार देते हैं। चलो बच्चों, ये मार दो बच्चों। चलो भागो डायनासोर। ओह कितना प्यारा रैबिट है। ये देखो बच्चों, इसे भी बेबी की मम्मी के पास बैठा देते हैं बच्चों। इधर बैठो तुम, इधर बेबी की मम्मी के पास। नो नो नो। ये देखो बच्चों, लगता है इस कार से इस पैरोट की टक्कर हो गई बच्चों। नो, इस पैरोट को बचाना होगा हमें। पैरोट तुम बैठ जाओ अभी। ओ बच्चों इधर देखो, लगता है इस ऑटो रिक्शा ने भी इस हॉर्स को टक्कर मार दी। ओहो बेचारे को टक्कर लग गई। अब हम इन दोनों को हमें बचाना होगा बच्चों। इनको हम इनके घर जंगल तक छोड़ कर आते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, इस ट्रैक्टर पर लोड करके इधर छोड़ कर आते हैं बच्चों। तो चलो इन्हें लोड कर लो। पहले तुम बैठ जाओ पैरोट इधर। अब इसको भी बैठा लेते हैं बच्चों। तो चलो बच्चों, इनको जंगल तक छोड़ कर आए। तो चलो ट्रैक्टर, चलो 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 चलो, धीमे धीमे चलो। चलो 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 ट्रैक्टर, चलो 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 चलो। ये देखो बच्चों, इनका घर आ गया। ये रहा जंगल बच्चों। तो इनको इधर ही उतार देते हैं। चलो इधर बैठ जाओ तुम भी इधर बैठ जाओ पैरोट। तो बच्चों वीडियो अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। नो बच्चों, ये देखो ये क्या हो रहा है। ये डायनासोर तो इस बेबी को फिर परेशान करने लगा बच्चों। हमें इसे बचाना होगा बच्चों। इसे बचाने के लिए हमें एक गन की जरूरत है बच्चों। ये देखो, ये रही गन। इससे हम इसे मार देते हैं गंदे डायनासोर को। मार दो इस डायनासोर को। चलो भागो। अरे हमने इसे बचा लिया बच्चों। चलो इधर बैठ जाओ बेबी, तुम बहुत क्यूट हो बेबी। ये देखो बच्चों, ये क्या है। ओए मिट्टी के अंदर तो कुछ दबा हुआ है बच्चों। ये निकालते हैं बच्चों, इसे निकालो निकालो। ओ ये देखो बच्चों, ये तो एक ट्रैक्टर है बच्चों। ये देखो कितना अच्छा ट्रैक्टर है बच्चों। ओ बच्चों ये देखो, ये क्या है। देखते हैं बच्चों ये क्या है। ओ बच्चों ये देखो, ये तो एक कार है, बिल्कुल सुपर कार है, एक मिनी कार। ये देखो बच्चों, कितनी बढ़िया चलती है बच्चों। ये देखो बच्चों, इधर क्या है। ये देखो बच्चों, हेलीकॉप्टर। ये देखो कितना प्यारा है ये तो। ये भी बहुत बढ़िया दिखाई दे रहा है बच्चों। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो बच्चों।